हे गाइस, आज गुड़िया स्कूल में जाने का एक बहुत बड़ा बहाना बनाने वाली है। देखते हैं वो स्कूल जा पाती है या नहीं जा पाती है। पानी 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 पानी। बाप रे, यहाँ तो पानी नहीं है। ओह, मैं तो कोई बुरा सपना देख रही थी। ओहो, कितना बुरा था ये सपना। बाप रे, स्कूल जाने का टाइम हो गया। मुझे आज स्कूल नहीं जाना है, मुझे तो अपनी न्यू क्ले से खेलना है। ओह, मम्मी आ गई है, मैं लेट जाती हूँ। मम्मी आ गई। गुड़िया, टीटू बेटा, टाइम हो गया है उठने का, उठ जाओ, स्कूल जाने का टाइम हो गया। गुड़िया उठो बेटा। टीटू उठो, तुम्हारा फेवरेट नाश्ता बनाया आज, चलो जल्दी उठो। मैंने पानी गर्म कर दिया है। कितनी प्रिपरेशन की है मैथ्स की। आज मैं तो स्कूल जरूर जाऊंगा टाइम पे। तुम्हें मुझे पता है तुमने प्रिपरेशन की है। हाँ मम्मी, चलो मैं लेट ना हो जाऊं, जल्दी तैयार हो जाता हूँ। देखो, आप मुझे ही उठा रही हो और गुड़िया दीदी को देखो, उसका भी तो टेस्ट है, उसे भी उठाओ। देखो अभी तक सो रही है। गुड़िया, मैं तुम्हें 5 मिनट दे रही हूँ, तुम 5 मिनट में बाहर आओ, ठीक है? मैं किचन में हूँ, जल्दी आओ। ओके मम्मी। टीटू, ये बताओ आज मैथ्स का टेस्ट है क्या? हाँ दीदी, तुम्हें नहीं पता? मैंने तो बहुत सारी प्रैक्टिस करके रखी है। कल देखा नहीं, मैं पूरा टाइम मैथ्स की पढ़ाई कर रहा था। क्यों? मैं तो भूल गई, मैं तो खेल रही थी, मैंने तो कुछ प्रैक्टिस भी नहीं करी। मैं फेल हो जाऊंगी, सब मेरा मजाक उड़ाएंगे। दीदी चलो, स्कूल के लिए लेट हो रहा है, रेडी हो जाते हैं। तुम जाओ, मैं बाद में आती हूँ, तुम रेडी हो जाओ। ठीक है, मैं जा रहा हूँ, मुझे तो लेट ना हो जाए कहीं। स्कूल तो मैं बिल्कुल भी नहीं जाऊंगी। मैं ना मम्मी से झूठ बोलती हूँ कि मैं बीमार हूँ, बीमार होने का ड्रामा कर लेती हूँ और मैं स्कूल नहीं जाऊंगी आज। जल्दी जल्दी बेड पे चली जाती हूँ, मम्मी आने वाली है मुझे बुलाने के लिए। ओहो, नींद नहीं खुल रही है आजकल तो। बेटा, फ्रूट्स खाने हैं तुमने? बताओ, मैं तुम्हारे लिए फ्रूट्स काट देता हूँ। पापा, मुझे स्कूल के फ्रूट्स बॉक्स में डाल देना, बाकी मैं ओट्स खा लूँगा, मुझे ओट्स बड़ा पसंद है। मम्मी, मुझे 1 गिलास गर्म दूध देना, दूध पीने का बहुत मन हो रहा है। मुझे भी 1 कप चाय देना गरम गरम, नींद नहीं खुल रही है बिना चाय के। ये लो टीटू बेटा तुम्हारा दूध, और हाँ, पूरा ख़त्म करना है तुम्हें, टेबल पे मत छोड़ देना कल की तरह। और ये लो आपकी चाय, ये लीजिए। थैंक यू सो मच। और हाँ टीटू बेटा, एग्ज़ाम की प्रिपरेशन तुम्हारी हो गई, अच्छे से एग्ज़ाम भी देना। टेस्टी है चाय तो बहुत। टीटू, गुड़िया अभी तक नहीं आई है। गुड़िया कहाँ है? पापा, दीदी ने बोला है कि उन्हें थोड़ा टाइम चाहिए। रुको, मैं देख करके आती हूँ, कर क्या रही है तब से। गुड़िया, गुड़िया, ये क्या? तुम सो रही हो? तुम्हें पता है तुम्हारा स्कूल का टाइम हो गया है? मैं तुम्हें कितनी बार बोल के गई थी कि 5 मिनट में बाहर आओ, तुम अभी तक सो रही हो। उठो। क्या हो गया? मम्मी, मम्मी, मुझे अच्छा फील नहीं हो रहा। आज मुझे खांसी भी हो रही है। क्या तुम्हारी तबीयत ठीक नहीं है? ओह, फिर तो तुम ऐसी हालत में स्कूल कैसे जाओगी? मुझे लगता है तुम्हें घर पर ही रेस्ट कर लेना चाहिए। नहीं बेटा, मैं तुम्हारे लिए काढ़ा बना करके ले आती हूँ, तुम्हें सर्दी हो गई है, मैं अभी आती हूँ। ये मम्मी ने बोल दिया कि मुझे स्कूल नहीं जाना है। ये गुड़िया के पापा, गुड़िया की तबीयत ठीक नहीं है, वो जोर जोर से खांस रही है, मुझे लगता है उसको सर्दी जुकाम हो गया है, वो उसका स्कूल जाना ठीक नहीं है। तो आप ऐसे करो, आप टीटू को बस तक छोड़ दीजिए, है ना? मैं उसके लिए काढ़ा बना लेती हूँ, उसकी तबीयत ठीक नहीं लग रही है। टीटू बेटा, आप पापा के साथ चले जाना। नहीं मम्मी, दीदी नहीं जाएगी तो मैं भी नहीं जाऊंगा स्कूल। वो घर में मजे करेगी, काम भी नहीं करना पड़ेगा उसको, मैथ्स का एग्जाम भी नहीं देना पड़ेगा, और मैं स्कूल से तब तक करके आऊंगा। नहीं, मैं नहीं जाऊंगा, मैं भी घर पे ही रहूंगा। टीटू बेटा, गुड़िया की तबीयत खराब है, वो इसलिए स्कूल नहीं जा रही है, और तुम्हारा मैथ्स एग्जाम है, तुमने कितनी प्रैक्टिस की है उसके लिए।
कैसे करोगे? मैथ्स एग्जाम तो देना ही है, प्रैक्टिस करी है मैंने। ठीक है, मैं थोड़ा सा दूध पी लेता हूँ, फिर चलते हैं पापा। बस हो गया। ऐसे बेड पे लेटना कितना बोरिंग लग रहा है। बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा है मुझे तो। गुड़िया बेटा, ये लो बेटा, मैं तुम्हारे लिए काढ़ा बना करके लाई हूँ। देखना, काढ़ा पी लेना, तुम्हारी सर्दी एकदम से छू मंतर हो जाएगी और तुम बिल्कुल ठीक हो जाओगी। ठीक है, चलो पी लो, मुंह खोलो। मम्मी कितना कड़वा होता है। बिल्कुल कड़वा नहीं होता है, ये लो पी लो। मम्मी, क्या मैं मैट में बैठ करके अपनी टॉय के साथ खेल सकती हूँ, क्ले बना सकती हूँ? क्या, कैसी बात कर रही हो तुम? ठंड है नीचे जमीन में और तुम्हें सर्दी है, तुम बीमार हो, तुम इसीलिए तो स्कूल नहीं जा रही हो। रेस्ट नहीं करोगी तो फिर कैसे ठीक होगी? नहीं, तुम बेड पे रहो। ओके मम्मी, ठीक है, सही कह रही हो आप, कहीं ज्यादा बीमार ना हो जाऊं। चलो, तुम्हें कुछ चाहिए हो तो मुझे आवाज दे देना, मैं बाहर ही हूँ। ठीक है थैंक यू मम्मी काढ़े के लिए। ओके बेटा, मैं भी आती हूँ। ये काढ़ा तो कितना कड़वा है, मैं इसे बिल्कुल नहीं पीऊंगी। मैं कोई बीमार थोड़ी ना हूँ, मैं तो बिल्कुल ठीक हूँ और अब करूंगी मैं बहुत सारे मजे। ये आज तो मैं घर पे ही हूँ। नो मैथ्स एग्जाम, नो नोटबुक वर्क, नो होमवर्क। ये बहुत मस्ती करूंगी। क्ले बनाऊंगी मैं तो। गुड़िया, ये मैं क्या सुन रही हूँ? तुम मैट में बैठी हो, तुम्हारी इतनी जोर जोर से आवाज आ रही है। तुम तो बीमार हो ना? मैंने तुम्हें बोला था कि तुम मैट पे नहीं बैठोगी, तुम बेड पे रेस्ट करो। और ये काढ़ा अभी तक खत्म क्यों नहीं किया है? जाओ बेटा, बेड पे रेस्ट करो, तुम वरना और बीमार हो जाओगी। जाओ, आज तुम्हें खेलना नहीं है। ठीक है मम्मी। हाँ, अच्छी अच्छी अच्छी। मैं बेड पे ही लेट जाती हूँ, आप सही कह रहे हो। देखो, मैंने बोला था ना नीचे मत बैठो। ये बेड पे लेटना तो सच में कितना बोरिंग है। मुझे तो भूख भी लग रही है, इस काढ़े की वजह से मुझे कुछ खाने को भी नहीं मिला अभी तक। किचन में जाके देखती हूँ, क्या पता कुछ खाने को मिल जाए। अब तक तो टीटू भी स्कूल चला गया होगा। अब तो जाके ही देखती हूँ मैं कुछ खाने के लिए। अरे ये क्या, ये तो सब टीटू का फेवरेट। दूध, मुझे नहीं पीना दूध। फ्रूट्स, सुबह सुबह मेरा बिल्कुल मूड नहीं है फ्रूट्स खाने का। मम्मी ने क्या बनाया होगा टीटू की टिफिन के लिए? ओह, खा लिए। यहाँ कुछ होगा। कुछ भी नहीं रखा मम्मी ने, आज तो कुछ भी नहीं बना के रखा है। देखो, इधर भी कुछ भी नहीं है। फिर मैं क्या खाऊंगी? इसको टेस्ट करके देखती हूँ। मुझे नहीं पसंद है, मैं नहीं खाऊंगी ये ओट्स। फ्रूट्स ही खा लेती हूँ। ये तो बहुत जूसी है। पपाया बहुत मीठा हो रहा है। मुझे तो लगा सुबह सुबह फ्रूट्स अच्छे नहीं होंगे। बहुत टेस्टी। वाह, ड्रैगन फ्रूट टेस्ट कर लेती हूँ। सो यम्मी, ड्रैगन फ्रूट भी अच्छा है। मजा ही आ गया आज तो। गुड़िया, मम्मी तुम यहाँ क्या कर रही हो? तुम तो बीमार हो ना, तुम बेड पे थी और तुम यहाँ फ्रूट्स खा रही हो। मम्मी, मम्मी भूख लग गई थी। अरे भूख लग गई थी, बीमारी में तुम्हें कैसे फीलिंग आ रही है इतना सब फ्रूट्स खाने की? तुम्हें खांसी हो रही है ना? गुड़िया, तुम सच सच बताओ, तुम बीमार हो या फिर कोई ड्रामा कर रही हो? सच सच बताना बेटा, झूठ मत बोलना बिल्कुल भी नहीं। तुमने स्कूल जाने का बहाना तो नहीं बनाया कहीं? बताओ मुझे। मम्मी, सॉरी मम्मी। आप सही कह रही हो, मैंने झूठ बोला था आपसे। मैं कोई बीमार नहीं हूँ, मैं बिल्कुल ठीक हूँ, मुझे खांसी भी नहीं हो रही है। मुझे मैथ्स का टेस्ट नहीं देना था और मेरा अपनी न्यू टॉय से खेलना था, क्ले बनाना था। मुझे बहुत सारा काम करवा रहे हैं क्लास में आजकल, मुझे नहीं लिखना था, इसलिए मैंने आपसे झूठ बोला। झूठ बोला है तुमने मुझसे? 10 मिनट दे रही हूँ, जल्दी से रेडी हो जाओ, मैं चाबी लेकर के आती हूँ, तुम मेरे साथ स्कूटी में चलोगी। मम्मी नहीं, अभी बहुत लेट हो गया है स्कूल के लिए, अभी मैं कैसे रेडी होंगी 10 मिनट में?
नहीं, तुमने झूठ बोलना है। तुम स्कूल जरूर जाओगी। इस तरह से झूठ बोल के तुम घर पे नहीं रह सकती हो। तुम मेरे साथ चलोगे। मैं मंदिर जा रही हूँ, मैं तुम्हें पहले स्कूल छोड़ूंगी। चलो यहाँ से, जल्दी रेडी हो। ओह नो, ये तो सब उल्टा फुल्टा हो गया।